What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. Guys, as I am very excited, I am very happy because क्योंकि आज दिन जो सबसे बड़ी मेरी प्रॉब्लम थी ना, लास्ट 1 ईयर से जो मेरी प्रॉब्लम चल रही थी वो आज उसका सोल्यूशन निकल चुका है यार। क्या सोल्यूशन है वो एंड तक मैं आपको दिखाने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले बता देता हूँ आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि बहुत जल्द आपके लिए जो क्लासें हमने बीच में रोक रखी थी वो अब स्टार्ट होने वाली है। तो आधा तो अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हो कि क्या वो खुशखबरी हो सकती है। आपने मेरी पिछली वीडियो अगर देखी है तो उसके अंदर मैंने बताया था कि मैं अपनी लाइटिंग सेटअप तैयार कर रहा हूँ, जिसके अंदर मतलब बोर्ड के ऊपर, क्योंकि मेरे पीछे जो वीडियो डाली है उसके अंदर क्या आ रहा था कि एक इशू आ रहा था कि उसमें कहा जा रहा था कि मतलब लाइटिंग से इसी नहीं बने रही है। दूसरी बात कहा जा रहा था कि उसके अंदर मेरी जो साउंड है, जो वॉइस है मेरे मतलब बोलने, जब मैं बोलता हूँ तो इसके अंदर इको बहुत ही ज़्यादा आती है। तो अब उन सब बातों का सोल्यूशन निकल चुका है, इसलिए मैं आज बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। दूसरी बात, मैं लास्ट 1 ईयर से ये लगातार प्रैक्टिस कर रहा था कि यार लाइटिंग बन जाए ताकि मैं ग्रीन स्क्रीन के ऊपर क्रोमो की अच्छे से कर पाऊँ और अच्छी सी वीडियो आपके लिए लेकर आ पाऊँ, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा था। और आज दिन क्या हुआ है कि आपके बीच के अंदर आज आप देख रहे हो कि मैं आपको सेटअप भी दिखाऊंगा, उसके बाद मैंने कहाँ पर बनाया है। लेकिन आज की इस वीडियो को देखने से पता चल रहा है कि क्रोमो की लाइटिंग जो है कितनी अच्छी आ रही है, मतलब एक अट्रैक्टिव सा कर रहा है ना, लग रहा है ना ऐसा। हाँ, मुझे भी पता आज लग गया, और आने वाली वीडियो भी आपके लिए ऐसे ही रहने वाली है, क्योंकि वो बेहतरीन क्वालिटी बेस रहने वाली है। क्योंकि हर कोई जब भी मेरी कोई वीडियो देखता है, यानी मेरे फ्रेंड्स जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं वो सभी वीडियो देखते हैं तो एक ही बात कहते होते हैं कि भाई साहब वीडियो बोलने का तरीका अच्छा है, आपके वॉइस साउंड अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन आपके पास एक क्वालिटी नहीं है आपकी वीडियो के अंदर। एक कंटेंट आपके पास है, फिर भी आप क्वालिटी न देने के कारण, यानी आपका फर्स्ट इंप्रेशन जो होता है, थंबनेल होता है, उसकी क्वालिटी नहीं दे पा रहे हो। दूसरी, आप वीडियो के अंदर क्वालिटी नहीं दे पा रहे। तो मुझे लगता है आने वाली वीडियो के अंदर सारी क्वालिटी होगी, यानी वीडियो में भी क्वालिटी होगी और थंबनेल में भी क्वालिटी होगी। तो मैंने ये सेटअप कहाँ पर तैयार करे हैं तो उसके ऊपर हम चर्चा कर लेते हैं। तो ये सेटअप जो तैयार किया गया है मेरा, वो अपने घर के अंदर ही, मैंने रूम के अंदर आपको बताया था पिछली वीडियो के अंदर, मैंने आपको दिखाया था कि मैं एक रूम के अंदर तैयार कर रहा हूँ अपने सेटअप को, लेकिन वहाँ पर लाइटिंग अच्छे से नहीं बन पाई थी। देन अभी मैंने बाहर की साइड किया है, क्योंकि देखिए मतलब अपनी लाइटिंग से अच्छा जो भगवान की नेचुरल लाइट आ रही है ना, उसके सामने अपनी लाइटिंग कुछ भी नहीं है यार। आज मतलब इस वीडियो को देखने से आपको पता चलेगा, और नेचुरल लाइट आ रही है, वो प्रकृति की ही है जो लाइट है। ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ मेरा सेटअप कहाँ। तब तक आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और उसके पास में जो बेल आइकन का निशान है उसे प्रेस जरूर कर दीजिए, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो इसके ऊपर क्या रहेगा कि अभी मैं दिन सोच रहा हूँ कि यार एक इंग्लिश स्पोकन की क्लासेस स्टार्ट कर लेते हैं, इंग्लिश स्पोकन की क्लासेस। देन उसके अंदर क्या रहेगा कि जो नेचुरली हम मतलब अब इंग्लिश सीखने की नेक्स्ट वीडियो जो उसके ऊपर ही हम लेकर आएंगे, उसके अंदर मैं इंट्रो में बताऊंगा, सारा कुछ बताने वाला हूँ किस तरीके से हम इंग्लिश स्पोकन की मतलब क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं और किस तरीके से हम उसकी तैयारी करेंगे। क्योंकि आपको भी पता है, आपको भी नहीं आती है इंग्लिश स्पोकन की और मुझे भी नहीं आती है। तो स्टार्टअप कहाँ से करना है, कैसे करना है, इसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं। इसके अंदर तो खैर इतना ही बताने वाला था। और दूसरा, चलिए मैं आपको ले चलता हूँ कि मैंने कहाँ पर ये सेटअप तैयार किया और आपको भी कैसा लग रहा है ये सेटअप, तो दिखा देते हैं, चलिए। तो फाइनली ये देखिए दोस्तों, ये ग्रीन स्क्रीन है और यहाँ पर मैंने अपना ये सेटअप तैयार किया है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है कि ये ग्रीन स्क्रीन के ऊपर मैंने सीधा डायरेक्ट लगा रखा, और इसके नीचे क्या है मैं बता देता हूँ। ये देखिए, इसके नीचे जो है वो सीधा व्हाइट बोर्ड लगा हुआ है, यानी ये ग्रीन स्क्रीन मैंने लगाई है, इसको सीधा वहाँ से मैं हटा दूँ और इसके नीचे व्हाइट बोर्ड पर अगर मैं स्टडी वीडियो जैसे भी तैयार करता हूँ तो उसके अंदर स्टडी वीडियो आ जाएगी। अब एक प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे रहते हैं मेरे घर में, तो उनका शोर शराबा बहुत आता। तो अब मुझे वेट करना पड़ेगा नेक्स्ट टाइम कि वो कब सोए और कब मैं वीडियो बनाऊँ। आप साउंड सुन ही पा रहे होंगे शायद, ये देखो कितने जोर जोर से चला रहे हैं यार, लेकिन एक अच्छा लग रहा है, एक अच्छा ना वीडियो के अंदर एनर्जी सी लग रही है। तो खैर ये है मेरा सेटअप, और कहाँ पर बनाया गया ये मैं अभी बैक कैमरे से दिखाने वाला हूँ, क्योंकि अभी तो मैं इसके ऊपर बैठा हूँ। तो व्हाइट बोर्ड आपने देख लिया कि इसके पीछे जो ये है ये व्हाइट बोर्ड है, इसके ऊपर मैं वीडियो अगर स्टडी से रिलेटेड वीडियो जो भी बनाऊंगा मैं आपके लिए, तो इसको ग्रीन स्क्रीन को मैं साइड कर दूंगा और यहाँ पर व्हाइट बोर्ड पर आपके लिए वीडियो तैयार हो जाएगी। और जब भी मुझे ग्रीन स्क्रीन पर अगर वीडियो बनानी होती है तो मैं इसके ऊपर डायरेक्ट बना लूँगा। तो लाइटिंग का सेटअप जो था वो मेरे लिए सही हो चुका है यार। मुझे जिस चीज़ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी ना, आज उसका सोल्यूशन मुझे मिल चुका है। और कहाँ पर बनाया गया अभी मैं खैर आपको दिखाता हूँ यार।
तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पर जो पिछली वीडियो शूट की थी वहीं पर मैंने लाइटिंग बनाई है अपने एक क्रेमोमुखी के लिए। अपने रसोई के पास में जो बाहर का है, ये सूरज की जो लाइटिंग आ रही है सीधा बाहर है, ना ही तो इसके अंदर इको आएगी ना ही साउंड आने वाला है, क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पर क्या है, मतलब चारों तरफ से ओपन नहीं मान के चलिए एक तरीके का। यहाँ पर क्रोमा की भी हो जाएगी, और ये इसके पीछे जो व्हाइट बोर्ड लगा हुआ है, ये रहा व्हाइट बोर्ड, यहाँ पर व्हाइट बोर्ड भी, तो इसके ऊपर मैं वीडियो शूट कर लिया करूँगा। तो बहुत अच्छा है, क्योंकि अभी लाइटिंग इसकी खतरनाक लाइटिंग आ रही है। और ये मेरा ट्राइपॉड है भाई, और वो मेरी साइकिल है जो पिछली वीडियो में आपको देखने के लिए मिली थी। और ये खैर क्या बताने यार, ये तो देखने से पता चल रहा है। तो इतना ही है। अभी हम क्या कर रहे हैं कि वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं, क्योंकि ज़्यादा नहीं करेंगे हम। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट।